हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो आज हम लेके आए हैं एक नया ब्लॉग और आज हम करने वाली है कुछ बर्ड्स की फ़ोटोग्राफ़ी। और सुबह सुबह का टाइम है और अभी जैसे मैं घर से निकला था मौसम थोड़ा साफ़ था, लेकिन जैसा ही अभी मैं लोकेशन में पहुंचा हूं और बारिश शुरू हो गई है, देख सकते हैं आप। और ये आपके सामने जो पेड़ है यहाँ पे अभी 2 हॉर्नबिल्स बैठे हुए हैं। तो अभी इनकी कुछ फ़ोटो मैं खींच के अभी घर की तरफ से वापस जाऊँगा।